अंदर जेसीबी गई चोरी। कहाँ से? प्लांट, जिनेजा प्लांट से। कितने समय का लगभग? 8:30 बजे कम से। कैसे क्या मामला हुआ? हम बाहर बैठे थे, हमको रिवाल्वर, चारों का रिवाल्वर था, रिवाल्वर लगा करके हमको अंदर ले गए। टेप और बांध दिए, तेल मुकलर से बांध दिए। बांधने के बाद वो जो है वो हमको बांध दिए। फिर हमने कैसे क्या अपने आप को छुड़ाया? हमने टेप हाथों से बड़ी ताकत लगा करके तब छुड़ा गया। पहले हाथ छुड़ाया, फिर उसके बाद जो है पैर तोड़े। बहुत ताकत लगाने के बाद तब हाथ छूट गए। कितने समय का लमसम मामला है? ये 8:30 बजे का आसपास है। 8:30